नमस्ते। आज हम बात करेंगे एल कॉफ सिरप के बारे में। एल कॉफ सिरप का उपयोग कब करना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, कौन सी बीमारी में करना चाहिए, संपूर्ण जानकारी। सबसे पहले बात करते हैं एल कॉफ सिरप का उपयोग। तो यह बलगम वाली खांसी के लिए किया जाता है विशेष रूप से, जिसमें बलगम को बाहर निकालने में आसानी हो और नाक बहने, छींकने, आंखों में पानी पड़ने पर भी एल कॉफ सिरप का प्रयोग कर सकते हैं आप। इसके साथ ही आप एल कॉफ सिरप के प्राइस के बारे में बात की जाए तो 100 ml की शीशी आती हैं जो आपको स्क्रीन पर दिखाई देती हैं। इसकी रेट है MRP लगभग 63 रुपये। आपको लगभग ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह आसानी से मिल जाएगी। और इसकी डोज की बात की जाए तो डोज अलग अलग हैं, आयु के हिसाब से अलग अलग डोज हैं, वजन आयु के हिसाब से। ये थी